दोस्तों जैसे कि हम सब जानते हैं कि जो एयर कंडीशनर होता है वो काफ़ी महंगे आते हैं और उन पर एक टाइम ही इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। हर साल हर रोज़ एसी खरीदा नहीं जाता। गर्मी आने वाली है तो मैंने सोचा कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिससे कि आपको जानकारी मिले एक एसी खरीदने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो 5 चीज़ें हैं जिसका आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए। वो 5 टिप्स मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं जिसको आपको अपने दिमाग में रखना है एसी खरीदने से पहले। तो अगर आप एक एसी खरीदना चाहते हैं या एसी खरीदने के बारे में सोच रहे हैं या अगर आपके पहचान में कोई एसी खरीदने के बारे में सोच रहा है या वो खरीदना चाह रहा है तो ये वीडियो आप उनको रेफर करिएगा या ये वीडियो आप अंत तक देखिएगा ताकि आपको भी पूरी जानकारी मिल सके कि किन 5 चीज़ों का ध्यान रखना है आपको एयर कंडीशनर खरीदने से पहले, ताकि आपको मार्केट का बेस्ट एयर कंडीशनर आपको मिल सके और उसका बेस्ट यूटिलाइजेशन आप कर सकें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हैं कि यूट्यूब चैनल को। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला चीज आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बेस्ट एफिशिएंसी वाला एयर कंडीशनर खरीदना है जो कि इलेक्ट्रिसिटी कम यूज करे और आउटपुट अच्छा दे। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि एयर कंडीशनर्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा पावर कंजम्पशन करते हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी बिल बहुत ज़्यादा आती है। तो इसके लिए आपको करना ये है, बहुत सिंपल सी चीज़ें होती हैं। स्टार रेटिंग आ गया है तो स्टार रेटिंग देख करके आप खरीद सकते हैं। जितना ज़्यादा स्टार होगा एसी का उतना ही ज़्यादा बिजली का बिल कम आएगा। 1 स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार, 4 स्टार, 5 स्टार तक एसी आते हैं। जो 5 स्टार एसी होते हैं वो सबसे कम बिजली का कंजम्पशन करते हैं और जो 1 स्टार एसी होते हैं वो कंपेरेटिवली 5 स्टार से ज़्यादा कंज्यूम करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को। लेकिन दोस्तों एक चीज़ मैं और आपको बता दूं कि थोड़ा बजट अगर आपका टाइट है तो आप 5 स्टार एसी खरीदना कंसीडर नहीं करेंगे, क्योंकि 4 स्टार एसी से जब आप 5 स्टार एसी में बढ़ते हैं तो आपका जो दाम होता है एसी का वो 10,000 रुपीज़ तक का फर्क आ सकता है। 3 स्टार से 4 स्टार जब आप जाते हो तो भी आपका जो दाम का फ्लक्चुएशन होगा वो 10,000 तक आपका फर्क आ जाएगा। तो 1 स्टार से बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। लेकिन अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, आप बिजली का बिल हमेशा ज़्यादा नहीं देना चाहते तो आप कर सकते हो। लेकिन अगर आपका बजट बहुत टाइट है और आपको एयर कंडीशनर की ज़रूरत है, आप लेना चाहते हो, तो मैं आपको 3 स्टार एसी रिकमेंड करूंगा, क्योंकि मैं भी 3 स्टार एसी रिकमेंड करता हूँ और इसका बिजली का बिल कुछ खास नहीं आता, क्योंकि इसका पावर कंजप्शन ना तो बहुत ज़्यादा है और ना तो बहुत ही कम है। बहुत ही ज़्यादा पैसा नहीं बचाता लेकिन बहुत ज़्यादा पैसा वेस्ट भी नहीं करता। तो ये था हमारा पहला पॉइंट कि आपको एनर्जी एफिशिएंट एयर कंडीशनर की तलाश में रहना है, यानी हाई स्टार रेटिंग का एसी ढूंढना है। जो दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है वो है कूलिंग कैपेसिटी का। तो कूलिंग कैपेसिटी को आप कैसे मेजर कर सकते हैं, कैसे आपको पता चलेगा कि आपको 1 टन का एसी चाहिए कि 1.5 टन का एसी चाहिए कि आपको 2 टन का एसी चाहिए। इसके लिए सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि आपको अपने रूम का एरिया पता होना चाहिए जिस रूम में आप उस एसी को लगाना चाहते हैं। तो अगर 120 स्क्वायर फीट या 100 स्क्वायर फीट या 130 स्क्वायर फीट तक का अगर आपका एरिया है तो 1 टन का एसी काफी होगा आपके रूम के लिए। अगर आपका रूम का एरिया 150 स्क्वायर फीट से 200 स्क्वायर फीट तक है तो 1.5 टन की एसी आप लगा लीजिए, और अगर 200 स्क्वायर फीट से ज्यादा का है तो आप 2 टन की भी एसी लगा सकते हैं और इसी तरीके से आप आगे बढ़ सकते हैं। एक रूम के लिए जो नॉर्मली 150 स्क्वायर फीट का होता है तो उसके लिए 1.5 टन की एसी काफी होती है। लेकिन डिपेंड करता है आपके कूलिंग कैपेसिटी आपको कितनी चाहिए और आपके रूम का साइज कितना बड़ा है, उसी हिसाब से आप एसी को लीजिएगा। तो ये था हमारा सेकेंड पॉइंट, कूलिंग कैपेसिटी ध्यान में रखिएगा। अपने रूम का साइज देख लीजिएगा और साइज के हिसाब से ही आप एसी लीजिएगा। ज्यादा कूलिंग कैपेसिटी का एसी मत लीजिएगा, नहीं तो वो जस्टिस नहीं कर पाएगा उस रूम से और दाम भी ज्यादा लग जाएगा। और कम कूलिंग कैपेसिटी का ही मत लीजिएगा, नहीं तो फिर कम कूलिंग होगी, पूरा रूम का कॉर्नर ठंडा नहीं होगा। तो आप अपने रूम का साइज मैंने आपको बता दिया, रूम के साइज के हिसाब से कितने टन का एसी आपको लगेगा उस हिसाब से आप एसी खरीद लीजिएगा। जो थर्ड पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि आप मार्केटिंग और ज़्यादा एड से प्रभावित मत होइएगा, फीचर्स पे ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। आप यह ध्यान दीजिएगा कि उसमें क्या क्या आपको क्वालिटी मिलती है। और सबसे बेसिक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, फीचर्स में जो बेसिक चीज़ें वो आपको ध्यान रखनी है। बेसिक में मैं आपको 2 चीज़ें बताऊंगा जो अगर आप ध्यान रखते हैं तो आप अपने एसी से कभी परेशान नहीं होंगे। पहली चीज़ है वो ये है कि आपको जो कॉइल लेना है, जो उसकी कॉइलिंग होनी चाहिए वो एल्यूमिनियम कॉइलिंग नहीं होनी चाहिए, कॉपर कॉइलिंग वाली एसी लीजिएगा। थोड़ी कॉपर कॉइलिंग वाली एसी महंगी पड़ती है लेकिन वो ज़्यादा एफिशिएंट होती है, ज़्यादा दिन तक चलती है और जल्दी खराब नहीं होती और ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस आपको देती है। ये तो हो गया कि आपको कौन सी कॉइलिंग लेनी है, तो कॉपर कॉइलिंग ही लीजिएगा, एल्यूमिनियम कॉइलिंग मत लीजिएगा। मान लीजिए आपका बजट बहुत ही ज्यादा टाइट है तब तो एल्यूमिनियम कॉइल आपको लेना पड़ेगा, लेकिन अगर आप थोड़ा और रुक करके कॉपर कॉइल ही लीजिएगा, मैं आपको यही सलाह देता हूं क्योंकि कॉपर कॉइलिंग इज बेस्ट। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पहला रीजन जो बेसिक हमको ध्यान देना है। और दूसरा बेसिक रीजन हमको ये ध्यान देना है कि आप अपने जो डीलर है उससे डायरेक्टली पूछ लीजिएगा कि भाई हमें अपने एसी को बहुत ज्यादा हीट कंडीशन में रखना है, हमारा एसी बहुत ज़्यादा हीट बर्दाश्त कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, तो वो आपको बताएगा कि कौन सा एसी जो है वो बेटर तरीके से हीट को बीट कर पाएगा। उसी हिसाब से एसी आते हैं। जैसे कि 1.5 टन का एसी अगर मान लीजिए एक एग्जांपल लेते हैं तो
1.5 टन के कई एसीज आते हैं, कई कैटेगरी में आते हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूं पैनासोनिक का। तो पैनासोनिक में मैं गया जब अपना एसी लेने, मेरी एसी पैनासोनिक की मैं आपको बता दे रहा हूं, उसका जल्दी रिव्यू मैं दूंगा। तो जब मैं अपना पैनासोनिक का एसी लेने गया तो उन्होंने मुझे 3 तरह के 1.5 टन के एसीज दिखाए। तीनों 3 स्टार थे, लेकिन तीनों के प्राइस में काफी फर्क था। तो जो मैंने एसी लिया वो हैवी कूलिंग वाला एसी लिया, जिसमें कि पावरफुल कूलिंग है। उसमें एक बटन आपको मिलता है, एक फीचर आपको मिलता है कि आप तुरंत बटन दबाओ और वो पावरफुल कूलिंग कर देगा और आपका रूम जो है वो नॉर्मल से जल्दी कूल हो जाएगा। तो मैं टॉप फ्लोर पे रहता हूं, इसलिए मुझे इसकी जरूरत थी। उसके बाद मैं अपने नेबर को मैंने पैनासोनिक की एसी दिलाने जब मैं लेके गया तो उनका जो है वो ग्राउंड फ्लोर पे है, तो उनको हैवी कूलिंग वाली एसी की जरूरत नहीं है, क्योंकि ग्राउंड फ्लोर नॉर्मली ठीक ठाक कूल रहता है, बहुत ज्यादा गर्म नहीं होता जितना कि टॉप फ्लोर गर्म होता है। तो उनकी जो एसी पड़ी वो मेरे एसी से 5000 सस्ती पड़ी। तो ये फर्क हो जाता है। तो आप ये ध्यान दीजिएगा कि आप कौन सी एसी ले रहे हैं, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसकी कॉइलिंग क्या है, और आप जब आप डीलर से बात करिएगा तो उसको पूरी डिटेल बता दीजिएगा कि आपको टॉप फ्लोर के लिए चाहिए, मिडिल फ्लोर के लिए चाहिए या ग्राउंड फ्लोर के लिए चाहिए। तो वो उसी हिसाब से आपको एसी दिखा देगा। उनसे कहिएगा कि मुझे उसी हिसाब से एसी दिखाइए, तो वो आपको दिखा देंगे। तो ये था हमारा 3rd पॉइंट। दोस्तों बात करते हैं हमारे 4th पॉइंट की, वो है नॉइज। अब आपको ये देखना है कि आपको नॉइजी एसी चाहिए या साइलेंट एसी चाहिए। बहुत लोग तो एसी इसीलिए लेते हैं ताकि वो साइलेंट हो, क्योंकि कूलर बहुत ज्यादा आवाज करता है, इसलिए आदमी एसी लेता है ताकि उसको ज्यादा नींद में प्रॉब्लम ना हो, स्लीप टाइम में एकदम शांत माहौल हो और आराम से वो सो सके। तो एसीज कई तरीके के आते हैं, एसीज में नॉइज होती है। अगर आपको लेस नॉइज वाली एसी लेनी है तो आपको स्प्लिट एसी ही लेनी पड़ेगी, क्योंकि विंडो एसी जो होती है वो ज्यादा नॉइज क्रिएट करती है और आपको स्लीप में प्रॉब्लम कर सकती है, ज्यादा नॉइज दे सकती है। स्प्लिट एसी में भी कई एसी आती हैं जिनमें की आवाज होती है, कई एसी आती हैं जिनमें की आवाज नहीं होती है। तो आप देखिएगा कि किनमें ज्यादा आवाज है, किनमें कम आवाज है। डीलर से पूछिएगा और उनसे बताइएगा कि भाई मुझे आवाज वाली एसी नहीं चाहिए, तो वो आपको वही एसी देंगे। बहुत सारे एसीज में नॉइज होती है, बहुत माइन्यूट नॉइज होती है, बहुत ज्यादा जो नॉइज वाली बात मैं कर रहा हूँ स्प्लिट एसी में, उस स्प्लिट एसी में भी ज्यादा नॉइज नहीं होती है, मैं फिर भी बता दे रहा हूँ आपको। लेकिन कुछ एसी होती है जो बहुत ही साइलेंट होती हैं, तो वो आपको ध्यान में रखना है। और एक चीज और आपको ध्यान में रखनी है कि आप कौन सी एसी ले रहे हैं। जो एसी आप लेना चाहते हैं वो गर्मियों और सर्दियों के लिए लेना चाहते हैं या सिर्फ गर्मियों के लिए लेना चाहते हैं, क्योंकि 2 तरह की एसी आती हैं। एक एसी आती है जो ऑल वेदर होती है, वो ठंडी में गर्मी करेगी और गर्मी में ठंडी करेगी, और जो दूसरी टाइप की एसी आती है वो आती है सिर्फ गर्मियों में यूज करने वाली। तो आप देख लीजिएगा कि आपको कौन सी एसी लेनी है। लेकिन जो ऑल वेदर वाली एसी होती है वो थोड़ी महंगी होती है, और जो सिंगल वेदर एसी होती है जो ऑब्वियसली थोड़ी सस्ती होगी ऑल वेदर से। अब दोस्तों ये था हमारा 4th पॉइंट। अब बात करते हैं हमारे 5th पॉइंट की, जो कि है आफ्टर सेल सर्विस। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे इंपॉर्टेंट। मैंने जो 5 पॉइंट बताए उन 5 पॉइंट में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आपको आफ्टर सेल सर्विस कैसी मिलती है। अब कुछ कंपनियां जो है वो आफ्टर सेल सर्विस के लिए बहुत ही ज्यादा मानी जानी कंपनियां हैं, बहुत ज्यादा उनको माना जाता है, बहुत ज्यादा उनको प्रेस किया जाता है, जैसे कि डाइकिन हो गई, जैसे कि एलजी हो गई, जैसे कि पैनासोनिक हो गई। ये जो 3 कंपनियां हैं ये इंडिया में बेस्ट हैं होम सर्विस के लिए, या आप कह लीजिए आफ्टर सेल सर्विस के लिए। इनकी आफ्टर सेल सर्विस बेस्ट होती है। ये तीनों टॉप रैंकिंग की कंपनियां हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि और अदर जो कंपनियां हैं वो खराब हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही 3 कंपनियां जो है डाइकिन, एलजी और पैनासोनिक सबसे अच्छी सर्विस देती हैं, लेकिन ये टॉप 3 कंपनीज है जो कि अच्छी सर्विस देती हैं। और डाइकिन मुझे नहीं मिला, एलजी की एसी थोड़ी महंगी थी और इसीलिए मैंने पैनासोनिक की एसी ली। और मैं सबको रिकमेंड भी करता हूं पैनासोनिक की एसी, क्योंकि मैं काफ़ी दिन से इसको यूज़ कर रहा हूं और काफ़ी अच्छा ये परफॉर्म करता है, काफ़ी अच्छा इसका एफिशिएंसी है। और मैं आपको टॉप 10 कंपनीज का नाम बता रहा हूं जिसका आफ्टर सेल सर्विस जो है बहुत अच्छा है। तो पहला है जनरल, दूसरा है हायर, तीसरा वीडियोकॉन, वर्लपूल, एलजी, ब्लू स्टार, डाइकिन, हिटाची, सैमसंग और पैनासोनिक। ये जो 10 कंपनियां हैं इनकी आफ्टर सेल सर्विस बहुत ही अच्छी होती है और ये कंपनियां आफ्टर सेल सर्विस के लिए काफी प्रेस की जाती हैं। तो दोस्तों ये जो वीडियो था ये पर्टिकुलरली था आपको ये बताने के लिए कि आपको 5 चीजें ध्यान में रखनी है इससे पहले कि आप कोई एसी खरीदें, अपना पैसा लगाएं, अपना 30-40 हज़ार, 50 हज़ार या 60 हज़ार या 70 हज़ार रुपए अपना लगाएं। उसके पहले आप ये जान लीजिए कि कोई 5 चीजें आपको ध्यान रखनी है एक एसी खरीदने से पहले। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए बस इतना ही। कल की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कुछ और अमेजिंग फैक्ट्स एसीज के बारे में और कुछ और अमेजिंग एसी के वीडियोस आने वाले हैं फ्यूचर में, तो आप मेरे साथ बने रहिएगा। दोस्तों अगर आपके मन में कोई सवाल, कोई सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी अमेजिंग और हेल्पफुल वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। और दोस्तों बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरे वीडियोस के सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें। धन्यवाद।